अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। डेयरी फार्मिंग इन पाकिस्तान फेस बुक और डेयरी फार्मिंग विद अरसलान यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप सब ठीक ठाक होंगे और आपके माल मवेशी भी अच्छे होंगे। दोस्तों, हमारी जो आज की वीडियो है, अक्सर जानवर जो हैं वो मट्टी चाटना शुरू कर देते हैं, शापरों को खाना शुरू कर देते हैं, रस्सी को बड़ी तेज़ी से चाटना या उसको चुबाना शुरू कर देते हैं। तो इस सब की क्या वजूहत हैं और इसका इलाज क्या है, आज की वीडियो में आपको बताएंगे। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक आपने मुकम्मल देखना है ताकि आपको मुकम्मल जो है वो मालूमात मिल सके। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे पेज या हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी जो न्यू आने वाली वीडियोज़ हैं आप तक आसानी पहुंच सकें। दोस्तों, जानवरों का रस्सी खाना या मट्टी खाना या शापरों को खाना या कपड़ों को खाना, ये इस सब की वजूहत जो हैं वो कुछ अहम वजूहत हो सकती हैं। सबसे पहली वजह हो सकती है जानवर के पेट के कीड़े। जानवर के पेट के कीड़ों की वजह से भी जानवर के अंदर कैल्शियम्स की और विटामिन्स की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है। खुराक जो है ना उसके अंदर सही जज़्ब नहीं होती, जिसकी वजह से जानवर जो है ये सारे काम करना शुरू कर देता है। जानवर के अंदर फास्फोरस की, कैल्शियम्स की, विटामिन्स की, निमकियात की कमी की वजह से जानवर ये काम करना जो है वो शुरू कर देता है। अगर इसका बरवक्त इलाज ना किया जाए तो जानवर दिन ब दिन कमज़ोर हो सकता है, जिसकी वजह से जानवर की जो दूध की पैदावार है वो बुरी तरह से मुतासिर हो सकती है। जानवर सुस्त हो जाएगा और उसकी जो प्रोडक्शन है वो बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगी। इसलिए सबसे पहला काम आप ये करें कि जानवर की डिवर्मिंग को ज़रूरी बनाएं, उसको यकीनी बनाएं और हर 3 माह के बाद जानवर की जो डिवर्मिंग है वो आप लाजमी करें। अगर जानवर गब्बन है उसके लिए अलग अदवायात मिलती हैं। अगर आपका जानवर गब्बर नहीं है तो उसके लिए तेज़ किस्म की जो है कर्मकुश अदवायात जो है वो मिलती हैं, उसका इस्तेमाल करवा के जानवर की डिवर्मिंग कर सकते हैं। उससे मुमकिन है कि आपका जानवर रस्सियाँ खाना छोड़ देगा, कपड़े खाना छोड़ देगा, शापर वगैरह, मट्टी वगैरह ये चीज़ें खाना छोड़ देगा। तो इसके बाद आपने जानवरों को मेयारी कैल्शियम्स, विटामिन, मिनरल, डीसीपी पाउडर, इस तरह की चीज़ें जानवर की खुराक का हिस्सा बनानी है आपने। और अक्सर हम अच्छी खुराक जानवर को देते हैं, मेयारी फीड देते हैं, लेकिन ये चीज़ें एक्स्ट्रा जो है वो नहीं देते। जो वंडा जात होते हैं उनमें ये चीज़ें लाज़मी होती हैं, कैल्शियम, विटामिन, मिनरल होते हैं, लेकिन वो हम उस तरीके से इनकी जिस्मानी ज़रूरियात के मुताबिक ये चीज़ें पूरी नहीं कर सकते, इसलिए एक्स्ट्रा तौर पर हमें ये चीज़ें जानवरों को देनी चाहिए, ठीक है? अगर मिनरल हैं तो 100 ग्राम मिनरल रोज़ाना अपने जानवरों को इस्तेमाल करवाएँ और इसके अलावा डीसीपी पाउडर अपने जानवरों को उसकी खुराक का हिस्सा जो है ये बनाएँ। तो इससे ये सारे मसाइल भी हल हो सकते हैं। और इसके अलावा मेयारी फ़ीड खुराक का जानवर को जो है वो लाज़मी देना चाहिए ताकि जानवर जो है सेहतमंद हो, जानवर के कैल्शियम, विटामिन पूरे रहें और जानवर ताकि ये काम जो है ना करे। इसके अलावा जानवर को जो है वो आप मुतवाज़न खुराक दें, सब्ज़ चारा दें गाय को, बरसीम, ज्वार, मकई, नेपर ग्रास दें। इनमें ज़रूरी जो मिनरल और फाइबर जो है वो मौजूद होते हैं, ठीक है? इसके अलावा साइलेज भी अपने जानवरों को लाज़मी इस्तेमाल करवाना चाहिए ताकि जो है इससे भी जानवर को प्रोटीन वग़ैरह मिलती रहे, एनर्जी मिलती रहे। और इसके अलावा अपने जानवरों को खुला माहौल देना चाहिए, ताज़ा पानी हर वक़्त अपने जानवरों को देना चाहिए। और उसके अलावा जानवर के खुरलियों में आगे नमक पड़ा हो, जिसको जानवर जो है जब दिल करे उसको चाटे और अपनी नमकियात की जो ज़रूरियात हैं वो उससे पूरी कर सके। और इसके अलावा एक्स्ट्रा नमक भी आप उसकी खुराक में 1 से 2 चमचे जो है वो शामिल कर सकते हैं, खल या वनडे में दे सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो।